और से आज मजा सुनिएगा आने साइकिल वाला है। कैसे आई? साइकिल चलाने की इंडस्ट्री में एक आदमी साइक्लोन लेकर के आ गया और साइक्लोन के बाद मोटरसाइकिल भी लेकर के आ गया। ब्रिजमोहन मुंजाल की बात कर रहा हूं, दुनिया की लार्जेस्ट बाइक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हीरो मोटोकॉर्प जिन्होंने बनाई थी। सैकड़ों हजारों साइकिल ओनर से जाकर के मुलाकात करी। भाई तुम इंडियन साइकिल क्यों नहीं खरीदते, विदेशी क्यों खरीदते हो? कि भैया यहाँ तो इंडिया में सड़कें खराब है तो मजबूत साइकिल चाहिए। दूसरी चीज इनको समझ में आई कि यहाँ पे जो है ना, साइकिल पे एक आदमी नहीं दो आदमी बैठ सके, हैवी लोड हो सके। तो क्योंकि यहाँ साइकिलें टूट जाती है, लंबी चलती नहीं, तो चाहते साइकिल ऐसी हो जिसमें किसान अपनी पूरी फसल लाद के पूरा अच्छा सा पूरा बोरा लगा कर कैरियर पे, उसमें भी दो आदमी बैठ जाए, पूरा धंधा कर सके, साइकिल से बिजनेस बिल्ड हो सके। साइकिल तभी बिकेगी। भारत में एक परंपरा है कि जो दादा के पास होता है वो पिता को मिलता है, जो पिता के पास होता है बेटे को मिलता है, जो सास के पास होता है बहू को मिलता है। तो मैं जनरेशन तक साइकिल ट्रांसफर कर सकूं, इतनी ड्यूरेबल हो साइकिल, लंबी चल सके और मेंटेनेंस रिपेयर संभल जाए, ताकि स्पेयर ऐसी पार्ट आसानी वीडियो से मिल देखने जाए। के ये लिए आप चारों चीजों को चैनल को सोच के इन्होंने सब्सक्राइब सोल्यूशन जो है कीजिएगा। बनाया। ऐसी ऐसी और वीडियो देखने के लिए।